सो साढ़े को लगातार स्टूडेंट्स ने यूएसए नू लैके भी सवाल ने, क्योंकि असी देख रहे हैं कि स्टूडेंट जनवरी फरवरी इनटेक दे लई काफ़ी कुछ जानना चाहते हैं कि सही प्रोसैस सानू जरूर समझाया जाए, असी केड़ी जगह अप्लाई करिए ये भी जरूर दस्या जाए, केड़ा कोर्स सानू चूज़ करना चाहिए कि यूएसए नू वेखद्या होया कोर्स सिलेक्शन या बाकी चीज़ा भी हो ढंग नाल देखनिया ते सोचनिया चाहीदियां ने, और किस तरह का असी फ्यूचर देख सकते हैं अगर असी उत्थे जॉब भी करना चाहते हैं सैटल होना चाहते हैं। सो बहुत सारे सवाल तुहाडे और जवाब लेके असं हाजिर होने, एक माहिर सलाह तुहाडे तक पहुँचाते हैं इन्हां वीडियोज़ के जरिए। अज एक बार फिर तो असं तुहानू यूएसए नू लैके बहुत खास गल्लां सांझियां करन जा रहे हैं। स्वागत है जी सारयां दा, मैं हाँ हरजोत कौर, तो यूएसए नू लैके खास पॉइंट्स और कमिंग इनटेक्स नू लैके राइट प्रोसीजर तुहानू समझाणगे नैविगेटर्स ओवरसीज सो वीजा एक्सपर्ट मिसिज वीना गोयल मैम साडे नाल ने। बहुत बहुत स्वागत है मैम, सत श्री अकाल। नमस्कार। सो मैम, इन्ने सालों तो तुसी कई स्टूडेंट्स नू उन्हां दी मनचाही डेस्टिनेशन, चाहे आप गल आस्ट्रेलिया की करिए, कैनेडा, यूके, यूएसए, होर भी बहुत सारी कंपनीज होर भी कई सारी कंट्रीज भी जो है तुसी डील कर दे, और स्टूडेंट्स जड़े ने अपने ड्रीम डेस्टिनेशन विच तुहाडी मदद दे नाल पहुँच पाते हैं। अज यूएसए नू लैके जनवरी फरवरी इनटेक नू लैके जिहड़े स्टूडेंट्स दे सवाल ने, मैं जरूर चाहूँगी कि जरूर गाइड करो स्टूडेंट्स नू राइट टाइम की है अप्लाई करन लई, और कोर्स सिलेक्शन वेले किहड़ी गल्लां दा ध्यान रखन, और ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨ ਸਟੂਡੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਅਸੀਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰੀਏ। ਦੇਖੋ ਹਰਜੋਤ, ਇੱਥੇ ਯੂਐਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪਲੱਸ ਪੁਆਇੰਟ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਕੋਰਸ ਰੈਲੀਵੈਂਸੀ ਦੇਖੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਵੀਜ਼ਾ ਆਫਿਸਰ ਨੂੰ ਸਟੂਡੈਂਟ ਤੋਂ ਸੈਟਿਸਫਾਈ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਸਟੂਡੈਂਟ ਮੈਡੀਕਲ ਦੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੇ ਸਾਈਬਰ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਲਿਆ, ਮੀਨਸ ਆਈਟੀ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਿਆ, ਉਹਨੇ ਖਾਲੀ ਵੀਜ਼ਾ ਆਫਿਸਰ ਪੁੱਛਦਾ ਵਾਈ ਦਿਸ ਵਾਈ ਨੋਟ ਦਿਸ, ਹੈ ਨਾ, ਪੁੱਛ ਸਕਦਾ। ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਯੂਐਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਗੈਪ ਕਿੰਨਾ, ਬਸ ਸਟੂਡੈਂਟ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਬਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਆਇਲਸ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਟੋਫਲ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ, ਪੀਟੀ ਡਿਊਲਿੰਗੋ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜੇ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਨੈਚੁਰਲ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਵਿੱਚ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਹੁੰਦਾ। ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਂਟਰੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਆਇਲਸ ਪੀਟੀ ਟੋਫਲ ਜੋ ਵੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਟੈਸਟ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕੁਛ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, MOI 'ਤੇ ਲੈ ਲੈਂਦੇ, ਮੀਡੀਅਮ ਆਫ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਇੰਗਲਿਸ਼। ਹੁਣ ਜੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ ਕਿ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਜਦ ਬੱਚੇ ਵਿੱਚ ਹੋਏ, ਆਇਲਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬਟ ਬੋਲਣ ਦਾ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਹੈ ਇੰਗਲਿਸ਼ 'ਚ, ਉਹਦਾ ਵੀਜ਼ਾ 101% ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਆਉਂਦਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ, ਜਦ ਅਸੀਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬੱਚੇ ਦਾ, ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਫਰ ਲੈਟਰ ਜਿੱਥੇ ਜਿਹਨੂੰ I-20 ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਉਹਦੇ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਡਾਕੂਮੈਂਟਸ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਡਾਕੂਮੈਂਟਸ ਦੇ ਨਾਲ I-20 ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਰਵਿਸ ਫੀਸ ਭਰੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਅੰਬੈਸੀ ਫੀਸ ਭਰੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਟੋਟਲ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੁੰਦਾ, ਕੋਈ ਬੜਾ ਲੰਬਾ ਚੌੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ। ਫੰਡ 1 ਡੇ ਓਲਡ ਵੀ ਚੱਲ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਟੂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਮੀਨਸ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ, ਲਿਵਿੰਗ ਐਕਸਪੈਂਸਿਸ ਔਰ ਫੀਸ ਨੂੰ ਐਡ ਕਰਕੇ ਉਹ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਆਫਰ ਲੈਟਰ 'ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਇੰਨੇ ਫੰਡ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨੇ ਆ ਤੁਸੀਂ। ਅਤੇ ਫੀਸ ਮੇਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਵੀਜ਼ੇ 'ਤੇ ਬਾਅਦ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਕੋਈ ਵੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੂੰ ਇੱਕ ਅੰਬੈਸੀ ਫੀਸ ਔਰ ਸਰਵਿਸ ਫੀਸ 2 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ ਵੈਲਿਡ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕੋਈ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੰਨਾ ਪੈਸਾ ਖਰਾਬ ਕਰ ਲਾਂਗੇ, ਉਨਾ ਪੈਸਾ ਖਰਾਬ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਆਪਣਾ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਹੋਏ, ਤੁਸੀਂ ਵੀਜ਼ੇ ਦੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਵਾਸਤੇ ਜਾਓ, ਫੀਸ ਵੀਜ਼ੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਪੇ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਅੱਛੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੀ ਚੋਣ ਕਰੋ, ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਅੱਛੀ ਹੋਏਗੀ ਅਤੇ ਵੀਜ਼ਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਆਉਣਾ ਹੀ ਆਉਣਾ, ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਹੋਏ, ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਅੱਛੀ ਹੋਏ। ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਅੱਛੀ ਹੈ, US ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਕੋਲਰਸ਼ਿਪ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, 80% 90% ਸਕੋਲਰਸ਼ਿਪ ਅਸੀਂ ਆਪ ਦੇਖੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਕੋਲਰਸ਼ਿਪ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ US ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਪਿਛਲਾ ਅਕੈਡਮਿਕ ਰਿਕਾਰਡ ਤੁਹਾਡਾ ਅੱਛਾ ਹੋਏ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ। ਬਾਕੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੈਂ ਇਨਕਰੇਜ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਸਟੈਮ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ, ਸਾਇੰਸ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਮੈਥ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਸਟੈਮ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਸਟੈਮ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਵੀਜ਼ਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੋਸਟ ਸਟੱਡੀ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਹੈ ਉਹ 36 ਮੰਥਸ ਦਾ ਮਿਲਦਾ, ਬਾਕੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ 1 ਈਅਰ ਦਾ ਮਿਲਦਾ। ਵੈਸੇ 1 ਈਅਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦਾ, ਜੋਬ ਸਰਚ ਵੀਜ਼ਾ ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ 1 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਖਤਮ ਕਰਕੇ ਜੋਬ ਲੱਭ ਲਓ ਔਰ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਆਪਣਾ
वीज़ा जिहड़ा एक्सटेंड करा सकते। जी जी बाकी मैम जिवें आपां गल करदे आं यू एस ए दी, तुसीं इन्ने अच्छे बेनीफिट स्कॉलरशिप्स दी भी गल की है, चंगे प्रोग्राम्स दी भी गल की है, फीस भी जो है आफ्टर वीज़ा देनी है, पर इंटरव्यू की गल जिते आती है कई स्टूडेंट तो इसलिए सोचते भी इंटरव्यू देनी पेगी, पता नहीं उत्थे साढ़े तो की पूछ लिया जाएगा। सो इंटरव्यू नूं लैके तैयारी नूं लैके स्टूडेंट्स से बहुत सारे सवाल है भी जी असीं किस तरीके नाल तैयारी करिए, उस सानूं किन्ना टाइम इंटरव्यू होएगी, हालांकि जनरल जां इक क्वेश्चन हुंदा है, वो एक क्वेश्चन दे सही आंसर दे नाल उन्हानु जो है वीज़ा मिल सकता है यूएसए दा, इत्थे इंटरव्यू नू लैके तुसी स्टूडेंट्स नू की होर गाइड करना चाहो? हरजोत, जे कॉन्फिडेंस है बच्चे दा तो मेरे ख्याल वीज़ा ऑफिसर 45 सैकेंड दे विच भी फ्री कर दिंदा है दो क्वेश्चन दे नाल। जे वीज़ा ऑफिसर सैटिस्फाई नहीं है तो उन्हों 4-5 मिनट भी इंटरव्यू हो सकती है। इंटरव्यू च की पूछा जांदा है, वाई दिस यूनिवर्सिटी, वाई यूएसए, मीनस यूएस क्यों जाना, ये कोर्स क्यों लै रहे हो, एक मतलब कोर्स की रिसर्च देखेंगे उन्होंने बेनीफिट की मिल रहा। जो कोर्स की रिसर्च ठीक है और यूनिवर्सिटी का चोन क्यों किया, यूएस का क्यों किया, तो चौथा तो क्वेश्चन ही उन्होंने कोई नहीं है, है ना। फिर ज़्यादा यह हो सकता कितनी यूनिवर्सिटियाँ तुम्हें अप्लाई किया, तुहाड़ी स्टडीज़ कौन स्पॉन्सर कर रहा, ये कुछ होंगे। तो ये कोई मैं कहनी हूँ जो बच्चा इंटरव्यू दे सकता वो यूएस अप्लाई करे, और जो नहीं दे सकता वो बाकी कंट्रियाँ, क्योंकि बाकी कंट्रियों के इंटरव्यू इन्ना ज़्यादा नहीं है, यूरोप को छोड़ के ऑस्ट्रेलिया और कैनेडा यूके इन्हों इस टाइम इंटरव्यू नहीं चल रहे, यूके के विच आ रहा है, बट फिर भी इंटरव्यू ना दे बराबर है। जी जी बिल्कुल। सो एक चंगी ऑप्शन अपने फ्यूचर नूं ब्राइट करने लिए जिहड़े अपने फ्यूचर की सैटलमेंट किसी अच्छी कंट्री विच देखते हैं, यूएस उन्हां लई बहुत अच्छी ऑप्शन है। सो स्टूडेंट्स अगर कोई सवाल है तो जिहड़ा नंबर डिस्प्ले है इस पर तुसी कॉल कर सकते हो, जेन फैब इनटेक लिए अप्लाई करना है, तैयारी दे लई पूरे प्रोसैस दे लई तुसी अगे वधना है तो एक माहिर कंसल्टेंट की सलाह जेकर चाहते हो तो नैविगेटर्स ओवरसीज दे ऑफिस आओ, अपनी डॉक्यूमेंट्स जरूर लैके आओ, असैसमेंट करवाओ, राइट टाइम पर अप्लाई करके जो है अपने वीज़े का प्रोसैस शुरू करो। तो मैम थोड़ा बहुत बहुत थैंक्स है, तुम यूएस में लैके कई चीज़ा स्टूडेंट्स को दसिया ने, आई होप स्टूडेंट्स को काफ़ी फायदा होने वाला इस वीडियो के नाल। अगों भी असं थोड़े लिए होर इनफॉर्मेटिव वीडियोज़ लैके आते रहेंगे, अज लिए सानू दिओ जी इजाज़त, थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच।